हेलो दोस्तों। आज का टॉपिक है क्रोनिक खांसी। देखिए, क्रोनिक खांसी का मतलब है तो खांसी ही, लेकिन कंडीशन जब एक्यूट से क्रोनिक की तरफ जाता है तो मामला गंभीर होने लगता है। नॉर्मल खांसी ज़्यादातर मामले में एक हफ्ते जाते जाते ठीक हो जाता है, और कब ज़्यादातर मामले में बिना दवा के ठीक हो जाता है। लेकिन जब क्रोनिक कंडीशन बन जाती है तो बिना दवा के तो बात छोड़िए, दवा करने के बाद भी ठीक होना मुश्किल हो जाता है अगर सही इलाज न हो पाए तो देखते हैं कि क्रोनिक खांसी का क्या कंडीशन होता है। तो क्रोनिक खांसी के जैसा कि मैं यहाँ बताने का कोशिश कर रहा हूँ कि अगर खांसी काफ़ी लंबे समय तक चल रहा हो, कितना, लगभग 8 हफ्ता या उससे ज़्यादा अगर खांसी लगातार बनी हुई है तो इस कंडीशन में खांसी को हम लोग क्रोनिक खांसी कहेंगे। और इसके जो मुख्य कारण होते हैं उसमें अस्थमा, एलर्जी, टीबी, ब्रोंकाइटिस, इस तरह के कंडीशन देखने को मिलते हैं। अब स्टेप बाय स्टेप अगर हम बात करें, जैसा कि मैंने कहा, इसके पीछे का जो मेन कारण है वो अस्थमा हो सकता है, किसी तरह की एलर्जी हो सकती है। एलर्जी में धूप हो गया, धूल हो गया, धुआं हो गया, ठंडी हवा हो गई, इन सब चीज़ों से पेशेंट को एलर्जी देखने को मिल सकता है। एलर्जी के कंडीशन सांस की नली में प्रभाव पड़ता है जिसके कारण खांसी लगातार बनी रहती है। दूसरे कंडीशन की बात अगर हम करें तो दूसरा सिचुएशन होता है कि जब संक्रमण किसी तरह का बॉडी के अंदर हो जाए, और संक्रमण में ज़्यादातर मामले में ऐसे क्रोनिक खांसी के केस में या तो टीबी का संक्रमण देखने को मिलता है या तो ब्रोंकाइटिस का संक्रमण देखने को मिलता है। और ये दोनों मामले गंभीर स्थिति पैदा कर देते हैं। टीबी और ब्रोंकाइटिस दोनों कंडीशंस ऐसे होते हैं जो कंडीशंस को गंभीर बना देते हैं। अब कभी कभी कुछ केसेज में ये भी देखने को मिलता है कि कुछ दवाइयों के कारण ऐसा सिचुएशन बन जाता है, और वो दवाइयाँ ज़्यादातर मामले में हाई ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ ज़्यादा प्रभावी रूप से देखने को मिलती हैं। तो कारण जो ज़्यादातर क्रोनिक खांसी के पीछे का होता है वो ये होता है। अब इसके अगर हम आगे की बात करें तो इनके लक्षण लक्षण में क्या देखने को मिलता है कि गले में खराश हमेशा बना रहता है। पेशेंट को महसूस होता है कि गले में कुछ अटका हुआ है। अगर अगले कंडीशंस की बात करें तो ज़्यादातर मामले में जो क्रोनिक कंडीशन होता है उसमें रात में खांसी बढ़ जाती है। नेक्स्ट जो होता है, छाती में जैसे सीटी बजने जैसी आवाज़ आती है और पेशेंट का सांस फूलता है। और नेक्स्ट जो कंडीशन देखने को मिलता है उसमें क्या होता है कि पेशेंट का लगातार वजन कम होता है। ज़्यादातर मामले में अगर जो इसके पीछे का कारण है वो ट्यूबरक्लोसिस है, टीबी है, तो वजन धीरे धीरे कम होने लगेगा और बलगम में ब्लड आने लगेगा। तो ये कंडीशंस देखने को मिलता है, और इस कंडीशन में जो सिचुएशन होती है वो धीरे धीरे काफ़ी क्रिटिकल बनती चली जाती है। सही समय पर उसका इलाज बहुत ज़रूरी है। अब आपको बताएं कि अगर शुरुआत में एक दवा का इस्तेमाल कर लिया जाए तो कंडीशन पूरी तरह से रिकवर हो जाती है, और वो दवा है डॉक्टर रेकविक का R8 सीरप। मार्केट से खरीदना है, 100 ml की फाइल होती है, थोड़ी कास्टली होती है। इसका कास्ट अप्रॉक्स 580 रुपीज़ 100 ml का कास्ट होता है। ज़्यादातर हम लोग कभी भी खांसी का सिरप इतना महंगा तो नहीं देखते हैं, लेकिन डॉक्टर रेकवेक की R8 जो खांसी की सिरप है वो काफ़ी कास्टली होती है। लेकिन 20 दवाइयाँ खाने से बढ़िया है कि आप इस एक सिरप का सेवन करिए क्रोनिक खांसी के कंडीशन में। आसान लेना भी है, 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर, 10 ml शाम। लगातार इस फाइल को 3 से 4 फाइल यूज करेंगे आप, देखेंगे कि हर तरह के सिम्टम को ये कवर करके खांसी आपकी जो समस्या है उसको ये खत्म कर देगी। अब कभी कभी दिमाग में आता है कि भैया एक दवा से सारा जो सिम्टम है वो कैसे कवर होगा। तो ये कहने के लिए तो एक मेडिसिन है, लेकिन इसमें कई दवाइयाँ मिलाई गई हैं, और उन कई दवाइयों को अगर हम समझने की बात करें तो वो कई दवाइयाँ कौन कौन सी हैं, जैसे यहाँ पे दिखा रहा हूँ। अमोनियम कास्ट इसमें पहली दवा है। अमोनियम कास्ट क्या करता है, पतले बलगम वाली जो कंडीशन होती है, इसमें ऐंठन वाली खांसी आती है, उसको ये मेंटेन कर देता है। कौन? अमोनियम कास्ट। दूसरा जो इसमें मेडिसिन मिलाया गया है उस मेडिसिन का नाम है बेलाडोना।
बेलाडोना का काम होता है कि जो दिन रात खट खट करके खांसी सूखी जैसी आती रहती है, उसको बेलाडोना पूरी तरह से मेंटेन कर लेता है। अब बहुत अच्छी मेडिसिन है। नेक्स्ट जो मेडिसिन इसमें मिलाई गई है ब्रायोनिया, वो तब काम देती है जब खांसी सूखी आती हो, बलगम न निकलता हो और खांसते खांसते सीने में दर्द होने लगता हो। तो उस सिचुएशन में ब्रायोनिया इज द बेस्ट मेडिसिन, और उस मेडिसिन को इसमें मिलाया गया है। और अगली जो मेडिसिन है वो है कैमोमिला। कैमोमिला का काम होता है कि अगर बलगम बहुत ज़्यादा निकल रहा है तो भी, और बलगम अगर अंदर जमा हो गया है तब भी, कैमोमिला इन दोनों कंडीशंस में काम कर जाते हैं। तो इस तरह से इन दवाइयों के कॉम्बिनेशन से एक ऐसा मेडिसिन इन लोगों ने तैयार किया है जो कहने के लिए तो सिंगल है, लेकिन बड़ा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। मैं अपने प्रैक्टिस में इस मेडिसिन का ज़्यादातर मामले में क्रोनिक कंडीशन की खांसी में ही यूज करता हूँ। अगर कंडीशन क्रोनिक नहीं होता है तो मैं अल्फा कफ सिरप या स्टोबल सिरप का यूज करता हूँ। लेकिन क्रोनिक कंडीशन में जब आती है सिचुएशन तो हम इसी का यूज करते हैं और ज़्यादातर मामले इससे रिकवर हो जाते हैं। तो हम आपको इस दवा को सजेस्ट करेंगे, बट कभी भी कोई भी दवा लेने से पहले आप अपने नज़दीकी किसी कुशल चिकित्सक से परामर्श लेने के बाद ही दवा लें। कोई भी दवा अपने से आप ना लें। दवाइयों का साइड इफेक्ट तो नहीं होता है इन दवाइयों का, फिर भी दवाइयाँ लेने से पहले आपको जरूर किसी अच्छे डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अगर आप किसी तरह की सलाह हमसे या हमारी टीम से लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पे मैंने अपने संस्था का नाम और मोबाइल नंबर शेयर कर दिया है। हमारी दवाइयाँ ऑल ओवर इंडिया बल्कि विदेशों में भी कुरियर के माध्यम से भेजी जाती हैं। अगर आपको किसी भी समस्या से निकलने में हमारी टीम आपकी मदद कर पाएगी तो हमें बहुत खुशी होगा। थैंक यू वेरी